वर्तमान में बारिश का समय आने वाला है और बारिश के वक्त जहरीले जानवर घर में घुस जाते हैं। ऐसे में आम आदमी इन्हें देखकर डर जाते हैं। अब आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। अभिनंदन निवासी भाई पीयूष भट्ट द्वारा सांप पकड़ने का कार्य करते हैं। अगर आपके घर में सांप या कोई जहरीला जानवर आ जाए तो कृपया स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर तुरंत संपर्क करें।